हेलो फ्रेंड्स। बकरी पालन की शुरुआत प्रेग्नेंट बकरी से करें या ना करें, इसके बारे में ये वीडियो है। तो हम वीडियो शुरू करते हैं। तो ये वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको मेरे कंसल्टेशन फीस के बारे में बताना चाहूँगा कि मेरा पहला जो है वो फीस है 500 रुपीज़ का एक दिन का। दूसरा फीस जो है वो एक साल का मेडिकल कंसल्टेशन के बारे में है, जो फ़ोन पे रहेगा, जिसका फीस रहेगा 1,000 रुपये। और उसके बाद ईयरली कंसल्टेशन फीस जो है वो है 7,000 रुपये, जिसमें मेडिकल और एक यानी मेडिकल कंसल्टेशन भी जिसमें कवर है, और बाकी का जो शेड कैसे बनाना है इसके बारे में भी, और बकरी पालन करते वक्त जो आपको ऑन फील्ड जो भी समस्या आएंगे उसके बारे में इंफॉर्मेशन दी जाएगी। और जो चौथा प्रकार है वो है 15,000 रुपये का, जिसमें मेरा एक विजिट रहेगा और एक साल का कंसल्टेशन रहेगा। तो अगर आप मेरे सारे वीडियोस ध्यान से देखोगे तो मुझे नहीं लगता आपको इसमें से कोई भी फीस पे करके जो है आपको कंसल्टेशन लेने की ज़रूरत पड़ेगी। आपको सिर्फ एक बात ध्यान में रखना है कि जितने भी मेरे गोट फार्मिंग के रिलेटेड वीडियोस है वो अच्छी तरीके से देखिए, और आपको जो भी मेरी मुझे जितना भी इन्फॉर्मेशन है मैं वो सारा का सारा इन्फॉर्मेशन आपको वीडियोस थ्रू देता रहूँगा। तो अभी हम इस वीडियो को शुरू करते हैं कि बकरी पालन का जो शुरुआत है वो हम जो है वो यानी प्रेग्नेंट बकरी को लेके कर सकते हैं या नहीं कर सकते। ये जो सवाल है मुझे बहुत सारे लोगों ने, बहुत सारे व्यूअर्स ने मुझे पूछा है, इसलिए वीडियो बनाया है। तो क्या ऐसा सच में कर सकते हैं? तो इसका सवाल है, इसका जो जवाब है वो है कि हाँ, ऐसा कर सकते हैं, लेकिन इसमें जो लेकिन है वो बहुत ज़्यादा मायने रखता है। क्योंकि इस लेकिन में चार सवाल है कि अगर आपको बकरी पालन की शुरुआत प्रेग्नेंट बकरी से करनी है तो आप जो प्रेग्नेंट बकरी है वो सबसे पहले आपको इस सवाल पे ध्यान देना है कि वो बकरी जो है प्रेग्नेंट बकरी आप कहाँ से लाने वाले हो। उसके बाद ये जो बकरी आप लाने वाले हो उसे कहाँ ले जाना है, और तीसरा सवाल आता है कि कैसे ले जाना है, और उसके बाद उसकी देखभाल कैसी की गई है। ये चार सवालों पे आपका बकरी पालन का जो शुरुआत है वो प्रेग्नेंट बकरी से करनी चाहिए या नहीं करनी चाहिए, इसके ऊपर आप ये चार सवाल जो है वो बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। तो सबसे पहले हम पहले सवाल के बारे में सोचते हैं कि अगर हमें बकरी पालन प्रेग्नेंट बकरी से करनी है, प्रेग्नेंट बकरी से शुरू करना है, क्योंकि बहुत सारे लोगों का कहना है कि अगर हम प्रेग्नेंट बकरी से शुरू करेंगे तो हमें जो मुनाफा जो मिलना है इस बकरी पालन के बिजनेस से वो जल्दी मिल जाएगा। तो इसके लिए सबसे पहला जो मेरा सवाल है कि अगर आपको बकरी पालन प्रेग्नेंट बकरी से शुरू करना है तो सबसे पहले आपको सोचना है कि उसे हम वो प्रेग्नेंट बकरी जो है वो कहाँ से लाएंगे। क्योंकि अगर आपको सपोज एक मान लीजिए कि किसी जगह पे आपको बकरी पालन शुरू करना है, तो आपको सबसे पहले ध्यान देना है कि अगर हमें प्रेग्नेंट बकरी से शुरू करना है तो सबसे पहली चीज जो है वो जो प्रेग्नेंट बकरी हम खरीदेंगे बकरी पालन के लिए वो आपके लोकेशन से मैक्सिमम 100 किलोमीटर के डिस्टेंस के अंदर ही होना चाहिए। उससे अगर दूर होता है तो आपको वो नहीं खरीदना है। क्योंकि इसका आंसर अभी क्यों, तो क्यों मतलब इस पे ऑलरेडी मैंने ये सवाल पैदा किया है कि कहाँ ले जाना है। क्योंकि अगर 200 किलोमीटर 100 किलोमीटर से ज़्यादा है तो आपको ये इनडायरेक्टली आपको 4 से 5 घंटे लगेगा। अगर आपको उस बकरी को आपके शेड यानी जहाँ पे आपको बकरी पालन शुरू करना है वहाँ पे लेके आना है तो अगर इस दौरान जो है वो उस बकरी को ट्रांसपोर्टेशन में कुछ ना कुछ हो सकता है। यानी अगर प्रेग्नेंट बकरी का जो यानी रहने का जो तरीका होता है वो बहुत नाजुक होता है, क्योंकि उसके पेट में पहले ही बच्चे पल रहे रहते हैं। इस चक्कर में अगर उसे कुछ भी थोड़ा भी अगर यानी ट्रांसपोर्टेशन का उसका कुछ अगर वो ट्रांसपोर्टेशन सह नहीं पाई तो उसका अबॉर्शन होने का बहुत ज़्यादा चांसेस है। तो इसलिए आप सबसे पहले ये ध्यान में रखना है कि प्रेग्नेंट बकरी जो है ये वो कहाँ से लाना है और उसे कहाँ ले जाना है। उसके बाद कैसे ले जाना है, क्योंकि अगर आप आपकी प्रेग्नेंट बकरी जो है वो सपोज मान लीजिए 200 से 300 किलोमीटर में, मैंने तो पहले ही कहा है कि आपको प्रेग्नेंट बकरी जो है वो ज़्यादा दूर से नहीं लेनी है अगर आपको प्रेग्नेंट बकरी से बकरी पालन शुरू करना है तो। और अगर मान लीजिए अगर फिर भी आपको अगर प्रेग्नेंट बकरी बहुत ज़्यादा दूर से आप लेके आ रहे हो तो इस बात पे ध्यान देना है कि आप उसको कैसे ले जा रहे हो आपकी शेड की तरफ। सपोज अगर आप यानी आप उत्तर प्रदेश में रहते हो और आपको जो है प्रेग्नेंट बकरी राजस्थान से लेके आनी है, तो ये जो रास्ता है वो मान लीजिए 2 दिन का है। तो
हम अगर किसी लॉरी में या ट्रक में भर के अगर ये प्रेग्नेंट बकरियां लाने वाले हैं, तो आपको सबसे पहले ये ध्यान देना है कि जहाँ पे भी आप खुद, यानी अगर हम 2 दिन का जो रास्ता है हम खुद भी यानी नॉन स्टॉप तो नहीं तय करेंगे, हम कहीं चाय पीने के लिए रुकेंगे, कहीं खाना खाने के लिए रुकेंगे, तो इस दौरान आपको ये ध्यान देना है कि वो जो बकरियां है उनको भी वो ब्रेक मिलना चाहिए। आपको भी सारी बकरियां नीचे उतारनी होगी गाड़ी से, थोड़ा उनको घुमाना होगा, फिर थोड़ा उनको घास वगैरह खिलाने के लिए डालना होगा, फिर से उनको गाड़ी में चढ़ा के फिर से आपको आगे का आपका जो सफ़र है वो तय करना है। अगर आप ऐसा करते हो तो एक उसमें एक 50% चांस जो है वो आपका सक्सेस, यानी प्रेग्नेंट बकरी से बकरी पालन शुरू करने का जो 50% चांस जो है वो अच्छा यानी पॉजिटिव हो सकता है। अदरवाइज आपका बहुत ज़्यादा नुकसान हो सकता है अगर आप ऐसा नहीं करोगे और नॉन स्टॉप अगर आप 1 या 2 दिन का जो सफ़र है वो नॉन स्टॉप करोगे उन प्रेग्नेंट बकरियों को लेके। और चौथा जो सवाल है कि उस प्रेग्नेंट बकरी की देखभाल कैसी की गई है, अभी ये सवाल भी बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, क्योंकि अगर आप प्रेग्नेंट बकरी को देखेंगे तो वो बहुत हट्टी कट्टी होती है जब आप उसको देखते हो, लेकिन जब से वो प्रेग्नेंट है तब से उसको खाने के लिए क्या क्या दिया गया है, उसका कैल्शियम और विटामिन की जो उसको लगने वाले जो कैल्शियम और विटामिन है वो पूरी तरह से उसे मिला है या नहीं मिला है, ये भी आपको देखना बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। और चौथा और एक चीज़ जो आपको देखनी है कि प्रेग्नेंट बकरी का वैक्सीनेशन जो है वो प्रॉपर तरीके से हुआ है या नहीं हुआ है। अगर ये सारी चीज़ों का आपको आपका जो यानी इन सारी चीज़ों का अगर आपको पॉजिटिव आंसर मिलता है तो आप प्रेग्नेंट बकरी खरीदिए, क्योंकि प्रेग्नेंट बकरी की कीमत नॉर्मल बकरी से बहुत ज़्यादा होती है। और आप ऐसा भी कह सकते हो कि प्रेग्नेंट बकरी की कीमत अपने नॉर्मल बकरी से दुगनी या तिगनी 3 गुना भी हो सकती है। तो इसलिए आपको इन सारी चीज़ों को ध्यान में रखना है कि उसका वैक्सीनेशन प्रॉपर हुआ है या नहीं, उसको कैल्शियम और विटामिन की जो ज़रूरत है उस तरीके से उसका फीडिंग हुआ है या नहीं तो इसका जो इफेक्ट है वो उसके जो होने वाले बच्चों पे होगा, और होने वाले बच्चे जो है वो एक तो वीक पैदा होंगे या मरे हुए पैदा होंगे, तो इसमें हमारा बहुत ज़्यादा नुकसान हो सकता है। तो हम एक बार लेके आएंगे तो हम बोल भी नहीं सकते कि क्यों हुआ है, कि ये ट्रांसपोर्टेशन की वजह से हुआ है या जहाँ से लेके आए हैं वहाँ पे उसकी ठीक से केयर की गई है या नहीं। ये सारे सवाल हैं कि अगर आपको प्रेग्नेंट बकरी से बकरी पालन शुरू करना है तो इन सारे सवालों पे आपको बहुत अच्छे तरीके से ध्यान देना है, इन सारे सवालों के बारे में आपको सोचना है और उसके बाद ही प्रेग्नेंट बकरी से बकरी पालन शुरू करना है। तो मैं आशा करता हूँ ये वीडियो जो है वो आपको पसंद आया होगा, और अगर आपको वीडियो पसंद आया तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और मेरे बाकी सारे वीडियोस आने वाले वीडियोस पे भी आप वीडियोस का भी लाभ उठाइए। और आपके अगर व्हाट्सएप ग्रुप होंगे तो आप ये वीडियो आपके व्हाट्सएप ग्रुप में भी शेयर कीजिए, ताकि ये जो इन्फॉर्मेशन है वो सारे यानी ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुँच सके। थैंक यू।